तो क्या चल रहा है मेरे फेफड़ों? अब भाई एक आम इंसान सुबह उठकर क्या करता है? नहीं, क्या करता है? आंख मलता है, ब्रश करता है और मोबाइल पकड़ लेता है। अब भाई मानो या ना मानो, मैं भी एक यानी कि आम इंसान हूँ। मान लो, नहीं मानना फिर भी मानना तो पड़ेगा। और जब मैं भी सुबह सुबह उठकर ये बेगैरती करने के बाद मोबाइल पकड़ा और क्या देखा, एक ही किस्म के इंसान पर यानी कि एक ही किस्म के इंसान पर एक नहीं, दो नहीं, तीन लोगों ने आक्रमण कर दिया है। भैंचोद पागल हो गया हम। ये देखने के बाद मैंने सोचा कि इस आदमी ने कर क्या दिया है कि सब लोग इसके ऊपर हाथ धोने पर मजबूर हो गए हैं। और भाई इसका कंटेंट देखने के बाद भाई सही बातों में मैं भी पागल हो गया और रोस्ट बनाने पर इस पर मजबूर हो गया। तो चलिए बिना किसी वक्त गवाए वीडियो शुरू करते हैं। अब भाई सबसे पहले इसका नाम चेक कर लेते हैं, मिस्टर नुमान अलीम। भाई ये देखने के बाद इसको यानी कि बंदा क्या सोचे कि इसकी बनावट कैसी हुई होगी, आखिर किस तरह से ये जहर पाकिस्तान में आया होगा। उनको बनाने के लिए एक बेगैरती लेंगे, उससे भी बड़ी बेगैरती लेंगे और इन दोनों बेगैरती को एक जार में इकट्ठा करके रख लेंगे और एक इस तरह के बाउल में डाल लेंगे और एक गलती करेंगे। गलती करने के बाद केमिकल एक्स को मिलाएंगे, उसके बाद धमाका और फिर होगा तैयार एक ड्रोन। It was at this moment that he knew he fucked up. अब भाई बात करते हैं इनके चैनल के बारे में। सिवाय पाकिस्तानी बगैरती यानी मेरा मतलब ड्रामों के अलावा और तो और कुछ है ही नहीं इसके बीच में। यूट्यूब का सारा ट्रेंडिंग सेक्शन इन्होंने अपने चैनल में ठूंस दिया। यानी कि भाई साहब कोई ऐसी वीडियो अभी हुई नहीं है जो ट्रेंडिंग पर आने के बाद इनकी नजर से ओछल हुई हो। अब भाई इन बातों को तुम छोड़ो, यानी कि छोड़ ही दो। ये भाई साहब घटिया तरीन वीडियोस बनाने के साथ साथ स्टेज ड्रामे के मुजरे भी करते हैं। तो दोस्तों मैं आज आया हूं मन्नत का वकील बन के और मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर इन भाई साहब की जगह मन्नत का वकील मैं होता तो मैं कैसे फाइट बैक करता। ना भाई इसकी बात पर यकीन न करना, मैं बताता हूँ कि ये क्या करता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला गैर मतवक्कों के सी ते तवक्को ने मुताबिक भी सी, दो गल्ला सी चढ़ भी चढ़े से ते चढ़ नहीं भी से चढ़ेगे। अब भाई मेरे भी जाने का वक्त आ गया है। मुझे पता है वीडियो थोड़ी है, लेकिन क्या करें भाई, अभी पेपरों का भी तो ख्याल करना है ना। तो ये सिर्फ एक मजाक था, सीरियस नहीं लीजिए, ना ही लीजिए, बेहतर है। तो जाकर मिस्टर नुमान अलीम के चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप देख रहे हैं अलीम साहब तो सॉरी, और प्लीज़ हमें भी शाउट आउट दे दें। ओके बाय। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब लाजमी है भाई, लाजमी है। ओके बाय।